Hi everyone, how are you friends? Today we are going to see magical tips that will help you to increase your vibrations to manifest your wishes very fast. People used to say that after doing a lot of techniques they are not getting results. This is because of three reasons. First one is that you are not aligned with the vibration of the universe. You are not in alignment with the universe. The second one, you are doing a lot of techniques and you get desperate that after doing such lot of techniques you are not getting results, so what is the use? So your thinking has been changed. So that is the second problem. And third one is that you are not able to let go of your wish. You constantly used to think about your wish and it makes your surrounding that vibrations also which are not in alignment with the universe. So you are not able to let go and you are doing some things even though you are not being desperate, but you are not let go in the things. So that is the problem. In order to it becomes a main problem in your manifestation. So today I'm going to share you some of the tips that will help you to increase your vibrations in order to get aligned with the universe. So whatever may be the circumstances, you will feel that very confident in your manifestation and it will manifest. So let us see that. But before that, if you are new to a channel, don't forget to subscribe, like and share. So first thing that I'm going to share is a beautiful mantra, that is a green Tara mantra. Green Tara mantra, it has such a vibrations in order to increase manifestation very faster. It will help to manifest, it will help you to increase your vibration in order to get aligned with the universe. It will cleanse your surrounding and yourself. So you just what have to do, play every day Green Tara mantra in your home. In your home you just have to play the Green Tara mantra. So you just do this. And second one is, you have to place a laughing Buddha statue, or you can place any statue of the Buddha in your home, or a picture of Buddha in your home. It also help you to mainly focus on your subconscious mind so that it will cleanse your chakras. It is very important and it will work in a miraculous way. So it is a second tip that you have to do. So this two tips which will play a very important role in your manifestation. Whatever obstacles in your manifestation will be removed and you will get fully, you will be very optimistic in your manifestation and it will manifest. So you just try this. And tomorrow, a very important day, a 999 portal is coming, and tomorrow Lord Ganesha's Visarjan is also there. So tomorrow is a very important day for the reunion, reconciliation with the partner. You want to back, you want to solve any problem in order to solve the relationship problem between the husband and wife, whatever may be the love problems. If your parents are not supporting for your marriage, such problems, especially for your relationship, that can be solved with the help of the 999 portal manifestation technique. So tomorrow that I'm going to share with you, you just don't forget to see that and do that magical 999 portal manifestation technique. It will help you to get back your love which you are lost, and it will help you to get a beautiful love life. So do that, and if you have any doubt you can ask in the comment section. Thank you so much for watching. Hi everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम लोग बहुत ही इम्पॉर्टेंट कुछ टिप्स देखने जा रहे हैं जो आपकी वाइब्रेशंस को इंक्रीज किया जाए, यूनिवर्स के साथ आपको अलाइन किया जाए, ताकि आपकी जो भी मैनिफेस्टेशन है वो बहुत जल्द पूरी हो जाए. अगर आप लोग, बहुत लोग कहते हैं कि वो बहुत सारी टेक्निक यूज़ करने के बाद उन्हें अच्छी रिजल्ट्स नहीं मिलती, और उनकी जो भी मैनिफेस्टेशन टेक्निक है वो डिस्परेट भी नहीं होते हैं, उन्हें जो है कि विश्वास भी नहीं छोड़ते, वो करते ही जाते हैं लेकिन उन्हें जो है कि रिजल्ट्स नहीं मिलती.
तो तब क्या करें, क्यों नहीं वर्क होता? अगर किसी को वर्क होता है तो क्यों उन्हें, मतलब आपको क्यों नहीं वर्क होता? इस तरह के सवाल जो उसकी जवाब आज मैं आपको देने जा रही हूँ। क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन की कोई भी टेक्निक जब आप यूज़ करते हो, कुछ चीज़ों की बहुत ज़रूरी होती है। जैसे कि आपको यूनिवर्स के साथ अलाइन होना पड़ता है, आपको यूनिवर्स के वो फ्रीक्वेंसी में, जैसे कि अगर हम लोग जब कोई भी एक होली प्लेस के जाते हैं, फॉर एग्जांपल गुरुद्वारा, मंदिर, कोई दरगाह, कोई भी एक होली प्लेस को जब हम जाते हैं, कितनी हमारी वाइब्रेशन इंक्रीज़ होती है। वहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ अच्छा ही पॉजिटिव थॉट्स ही आती है, राइट? वहाँ पर हमारी जो इंक्रीज़ हुए वाइब्रेशंस, वहाँ हम जो भी मांगते हैं वो हमें मिलता है। तो इस तरह की वाइब्रेशंस जब आप मैनिफेस्टेशन करते हो, वो आपके सराउंडिंग में भी आपके अंदर रहना बहुत ज़रूरी होता है। तो वो पहला चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि आप लोगों को अपनी मैनिफेस्टेशन जो भी करते हो उसे लेट गो करना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारी टेक्निक आप करते आ रहे हो लेकिन आपको रिजल्ट्स नहीं मिलता, आप डिस्परेट भी नहीं हो रहे हो। डिस्परेट कुछ लोग हो जाते हैं लेकिन कुछ लोग डिस्परेट भी नहीं होते, फिर उन्हें रिजल्ट्स नहीं मिलता। ये इसलिए क्योंकि वो लेट गो नहीं कर पाते। लेट गो करना बहुत बहुत ज़रूरी होता है। जब आप लेट गो करने लगते हो तो यूनिवर्स जो है उनकी मिरेकल्स करना स्टार्ट हो जाती है। तो मैं आज कुछ टिप्स आपको बताने जा रही हूँ जिससे आपकी वाइब्रेशंस इंक्रीज़ होगी और लेट गो करना भी बहुत आसान होएगा। और विश को मैनिफेस्ट करना तो मुश्किल ही नहीं, बहुत ही आसान रहेगा। तो चलिए देखते हैं। मगर उससे पहले, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो पहला जो टिप है वो ये है कि आपको घर में ग्रीन तारा मंत्र का जो भी जो मंत्र का जो ऑडियो है उसे प्ले करना है। ग्रीन तारा मंत्र कितना पावरफुल है आप सब लोग जानते ही होंगे। उसकी इतनी मिरेकल्स है कि आप खुद जब इसे हर रोज़ अपने घर में प्ले करोगे तो उसकी वाइब्रेशन इतनी अच्छी आपको, आपके चक्रास को क्लेंस करेगी, आपके सराउंडिंग को क्लेंस करेंगे, यूनिवर्स के साथ अलाइन करेंगे। तो ज़रूर हर रोज़ ग्रीन तारा मंत्र को घर में प्ले कीजिएगा। दूसरी इम्पॉर्टेंट टिप है कि घर में लॉफिंग बुद्धा की स्टैचू या कोई बुद्धा की स्टैचू या बुद्धा की फ़ोटो घर में लगाइएगा। ये आपकी चक्रास को पीसफुल, काम, बहुत ही अलाइन करने में मदद करती है। आप लोग सोचेंगे कि स्टैचू और उसके पिक्चर्स, बुद्धा के जो पिक्चर्स से आपको रिजल्ट्स मिलेगा? जी हाँ, इसके मिरेकुलस जो है कि रिजल्ट्स होते हैं। तब वो आप घर में रखोगे, वाइब्रेशंस इंक्रीज़ होंगे आपके अंदर, आपको खुद रियलाइज़ होएगा कि कितनी चेंजेस आ रही है। तो ये दो चीज़ ज़रूर कीजिएगा जिससे आपकी वाइब्रेशंस को इंक्रीज़ करेंगे और आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये जो गारंटेड जो भी आपकी डाउट है वो सब हटेंगे और आपको लेट गो करना ईजी होगा और मैनिफेस्टेशन करना बहुत ही आसान रहेगा। तो कल का दिन जो है कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट डे है। 999 पोर्टल बन रहा है फ्रेंड्स। 999 पोर्टल के दिन जो होती है बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है। और कल गणपति जी की विसर्जन भी है तो और भी शुभ है हमारे विघ्नहर्ता के, जो उनके जो शुभ दिन भी है। तो दोनों चीज़ की इतनी पावरफुल एक इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि 999 मैनिफेस्टेशन पोर्टल के दिन स्पेशली जो लोग रीयूनियन, रिकन्सिलेशन उनके पार्टनर के साथ चाहते हैं, जो लव रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, हस्बैंड एंड वाइफ के आपके आपस में जो रिलेशनशिप प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हैं, और अगर आपके पेरेंट्स मान नहीं रहे हैं शादी के लिए या आपके पार्टनर कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं, तो इस तरह के रिलेशनशिप को मेन जो भी ऑब्स्टिकल्स आते हैं उसे दूर करने की बहुत ही पावरफुल दिन है कल के दिन। तो आपको कल का दिन बहुत ही एक मैजिकल 999 मैनिफेस्टेशन टेक्निक मैं बताने जा रही हूँ जिससे आपको करने से आपके जो भी लव रिलेटेड आपकी लाइफ के लविंग का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा।
तो ज़रूर कल का दिन उस टेक्निक को ट्राई कीजिएगा और आपकी जो लव लाइफ को एक ब्यूटीफुल लव लाइफ बनाइएगा। तो कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।